हमें तुम जानते हो ना किसके ऊपर हाथ डालने जा रहे हो। अगर कुछ नहीं मिला तो सबसे पहले जो वो चीज तोड़ेगा वो होगा कानून। खाली हाथ जाओगे? मैं सिर्फ ससुराल से ही शादी वाले दिन खाली हाथ लौटा था, वरना जिसके घर सुबह सुबह पहुंचा हूं कुछ ना कुछ निकाल कर ही लाया।